बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देसी ब्यूटी टिप्स में खुश आमदीद। मौसम के बदलते ही बड़ों छोटों सबको नज़ला ज़ुकाम और खांसी शुरू हो जाती है। इन तमाम बीमारियों से निजात के लिए हम एक बहुत ही मुफीद और आजमूदा देसी नुस्खा आपके साथ शेयर कर रहे हैं। आज हम एक ऐसा कहवा बना रहे हैं जिसके पीते ही इन तमाम बीमारियों से निजात मिल जाएगी इंशाल्लाह। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके साथ साथ देसी ब्यूटी टिप्स को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि मुफीद और मालूमाती वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। इस कहवे की तमाम चीज़ें आपके किचन में मौजूद होंगी। सबसे पहले एक पैन में 2 कप पानी ले लें। अब इसमें हाफ़ टी स्पून से भी थोड़ी कम अजवाइन डाल दें। 2 से 3 छोटे छोटे टुकड़े अदरक के डाल दें। अब इस पानी को हल्की आंच पर 10 मिनट पकाएं। जब पानी पककर 1 कप रह जाए तो उतार कर छान लें। अब इसमें 1 टीस्पून शहद मिक्स करें और नीम गर्म ही घूंट पी लें। इंशाल्लाह नज़ला ज़ुकाम और खांसी से फ़ौरन आराम आ जाएगा। दिन में 2 मरतबा इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। तबीयत ज़्यादा ख़राब हो तो अपने डॉक्टर से रुजू करें। वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।